इसके अलावा आपने देखा होगा कि बाज़ औक़ात दमे की शिकायत में भी खांसी हो जाती है। तो दमे की शिकायत में खांसी क्यों होती है? देखिए, दमे की शिकायत में खांसी इसलिए होती है कि जैसे मैंने पहले बताया कि खांसी जो है वो एक तरह से हमारे सांस के निज़ाम को प्रोटेक्ट करती है। तो जब दमा होता है तो वो आपको पता है किसी न किसी एलर्जी की वजह से ही होता है या एनवायरमेंटल इफ़ेक्ट होंगे तब भी होता है, और उसमें हमारी जो सांस की नालियाँ हैं वो सिकुड़ जाती हैं या उनमें म्यूकस आ जाता है। तो जब हम खाँसते हैं तो वो म्यूकस जो है हमारी सांस की नाली से बाहर आ जाता है, जिसकी वजह से हमारी सांस की नाली दोबारा बहाल हो जाती है और फिर हमें सांस लेने में आसानी होती है। तो जो दमा है उसमें खांसी आने की अक्सर वजह ये होती है। अच्छा,